इंशाल्लाह आगे जा रहे हैं तो एक मकान की तामीर का संग बुनियाद पहला रखते हैं। तो तामीर पाकिस्तान प्रोग्राम जो है उसमें इंशाल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो बहुत घर अल्लाह बनवाएंगे। तो उसमें पहले मकान की बाकायदा संग बुनियाद के लिए यही हैं हमारे साथ अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत मौजूद हैं। हज़रत मौलाना ज़ुबैर अहमद सिद्दीक़ के साथ हम बरकात आलिया शेख हदीस हैं और अल फारूकिया फाउंडेशन अल फारूकिया ट्रस्ट जो है इनका है माशाल्लाह। इस इलाके के अंदर बहुत बड़ा नाम है, इनकी खिदमत भी हैं। थोड़ा सा आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समीम क़ल्ब से शुक्रगुज़ार हूँ हमारे मखदूम अल कहफ़ एजुकेशनल फाउंडेशन के सरबराह और हमारे मुस्लिह मुर्शिद हज़रत मौलाना हाफिज़ मोहम्मद इब्राहिम नक्शबंदी साहब दामन बरकातुहुल आलिया का कि वो इस खित्ते में तामीरात दीगर खिदमात के साथ साथ तामीरात मकान सैलाब ज़दगान भी बड़े पैमाने पर मंसूबा शुरू फरमा रहे हैं। हम जहाँ जा रहे हैं ये शुजाबाद का इलाका बस्ती महरम और उसके साथ मुल्हका इलाका बस्ती रिपड़ी है। शुजाबाद में बंद टूट गया था। उस बंद टूटने की वजह से पानी का फ्लो इतना तेज़ हुआ कि उसकी वजह से लोगों की छतों के ऊपर से पानी चला गया। तो हज़रत से जो हमारी मुशावरत हुई थी तो हमारी तरजीह उन लोगों के मकानात की तामीर है जिनके मकान मुकम्मल मिलिया मेट हो गए। नंबर 2 वो मकान बनाने की सलाहियत ही नहीं रखते। ये मोहम्मद यूनुस नाम के एक साहब हैं, इनका पूरा मकान बमाए सामान के बह गया। मैं ज़ाती तौर पर भी जानता हूँ और मेरे इल्म में आया कि इनके बच्चों के पहनने के कपड़े तक बह गए। तो हमें तलाश थी एक ऐसी जगह की कि जो इस तरह का मुस्तहिक हो। तो अल्लाह ताला ने हमें वहाँ तक रसाई दी और हम इसी मकान से इस शख्स के मकान से इफ्तिताह करने जा रहे हैं अल कहफ़ फाउंडेशन और अल फारूकिया। इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ अभी हम पहुँचने वाले हैं, चंद ही लम्हों बाद वहाँ हम हज़रत के हाथों से उसका संग बुनियाद रखवाएंगे और इंशाअल्लाह फिर मकानात की तामीरात का एक सिलसिला शुरू हो जाएगा इंशाअल्लाह।